महादेव। कैसे आप लोग? मैं थोड़ी ठीक नहीं थी, इसलिए मेरे व्लॉग नहीं आ रहे थे, क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी। तो इसलिए मैंने कोई शूट वगैरह नहीं किया और मैंने कोई व्लॉग नहीं डाला। तो अब आज से मैं अपना व्लॉगिंग फिर शुरू करूँगी और अपनी रूटीन वही शुरू करूँगी। तो बेटा चला गया स्कूल और मैंने अपने छत पे जाके थोड़ी सी करी थी वॉक, और वॉक करने के बाद मैं नीचे आ गई। अब हो गया हस्बैंड के जाने का समय। तो सिस्टर ने बनाए हैं आज लोबिया, तो मैं खाली उनके लिए बनाऊंगी रोटी और करूंगी उनके लिए पैक और बनाऊंगी उनके लिए नाश्ता। तो फिर चलते हैं किचन में। गाइस, मैं नाश्ता बना रही थी और इन्होंने मेरे को बोला कि मतलब मैं आज क्या कहूँ। मैंने कहा जो बोलोगे मैं वही बना दूँगी। तो कहते आज मुझे प्लेन परांठा दे अचार के साथ, मेरा बहुत मन है। तो मैंने बहुत दिनों के बाद किचन में काम किया। तो गाइस, हस्बैंड के जाने के बाद मैं नहाई फटाफट, और नहाने के बाद फिर मैंने की पूजा। और आज है सोमवार, हर हर महादेव। तो क्योंकि एक हफ़्ता हो गया था मैंने कोई पूजा पाठ कुछ नहीं किया था और तबीयत ठीक नहीं थी, तो फिर कुछ अच्छा नहीं लगता, मैंने कुछ किया भी नहीं। फिर आज मैंने मंडे था, पूजा की अच्छी तरह, भगवान की जोत वोत जगाई और अच्छे से पूजा की। तो मन को बहुत शांति मिली। और इतने दिन से रूटीन में मेरी बिल्कुल ख़राब हो गई थी, क्योंकि तबीयत ठीक ना हो तो कुछ भी अच्छा नहीं लगता। ये देखिए, मेरे भोलेनाथ के दर्शन कीजिए आप भी, मेरे गुरु जी के। और ये देखिए, बाद में मैंने फिर सारा अपना मतलब अग्यारी वगैरह की अच्छे से, घर में थोड़ी शुद्धि की और बहुत अच्छा लगा, मुझे बहुत शांति मिली। तो गाइस, हस्बैंड चले गए ऑफिस और बेटा तो सुबह चला गया था स्कूल, तो वो मैंने शूट नहीं किया था, क्योंकि अभी तबीयत ख़राब होके हटी है। तो अभी मेरे को मतलब बहुत जल्दी थकावट हो जाती है, तो फिर मैं एकदम कंटिन्यू शूट नहीं कर पाती। तो आज मैंने थोड़ा सा शुरू किया है, धीरे धीरे देखो रूटीन बनेगी। और जैसे मैंने आपको दिखाया कि उनके लिए मैंने खाना बना दिया था। खाने में मैंने सिर्फ रोटी बनाई थी और नाश्ता दिया था, और सिस्टर ने बनाई थी लोबिया, तो वो अपने लंच बॉक्स में वही लेके गए हैं। और गाइस, उनके जाने के बाद मैंने नहा ली थी, और नहाने के बाद मैंने पूजा वूजा सब मेरी हो गई है। और अब मैं थोड़ा सा थक गई हूँ, क्योंकि आज से मैंने थोड़ी सी वॉक शुरू की है। आज मैं ऊपर अपनी छत पे गई थी, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, और वहाँ थोड़ी सी मैंने एक्सरसाइज की, थोड़ी सी वॉक की। तो मेरे को बहुत अच्छा लगा, मौसम भी बहुत अच्छा था, ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, तो बहुत ही अच्छा लगा। तो अब मैं थोड़ी सी थक गई हूँ, तो मैं थोड़ा बैठ गई हूँ, और अब मैं बनाऊँगी अपने लिए नाश्ता, और थोड़ी सी उसके साथ लूँगी मैं चाय। तो पहले 10 मिनट वेट करूँगी, फिर बनाऊँगी, क्योंकि मुझे थोड़े से चक्कर आ जाते हैं, तो प्रॉब्लम होती है। इसलिए अभी मैं धीरे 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 अपना
रूटीन शुरू कर रही हूँ। बस धीरे धीरे करके अपनी फॉर्म में आएंगे और आपके साथ ऐसे ही वीडियो बनाएंगे। तो चलते फिर अपना नाश्ता बनाती हूँ। तो गाइस मैंने भी अपना नाश्ता बना लिया। ये देखिए, थोड़ी सी मैंने चाय लिया और परांठा और थोड़ा सा इसके साथ अचार, थोड़ा टेस्ट अच्छा हो जाएगा। और मम्मी भी यहाँ नाश्ता कर रही है। चलिए पहले नाश्ता कर लेती हूँ, फिर आपसे मिलूँगी। आने का समय हो गया है और अब मैं उसके लिए एक हेल्दी मतलब स्नैक्स बनाऊँगी। हेल्दी मतलब कि और पौष्टिक वेजिटेबल वाला। मैं उसके लिए बनाऊँगी वेजिटेबल रैप। तो मैं आपके साथ भी वो रेसिपी शेयर करूँगी। तो फिर चलते हैं किचन में और शुरू करते हैं। तो गाइस वेजिटेबल रैप बनाने के लिए ये देखिए, वेजिस मैंने सारी कट कर ली हैं। और पहले मैंने लिया है खीरा। खीरे को मैंने छोटा छोटा ऐसे लंबा लंबा कट किया है। और शिमला मिर्च ली है ग्रीन वाली, आप रेड वाली भी ले सकते हो, येलो वाली भी ले सकते हो। और साथ में प्याज, पत्ता गोभी और थोड़े से कॉर्न बॉईल किया और पनीर, इन सबको मैंने ऐसे कट कर लिया। आप भी ऐसे ही कट कीजिएगा। और ये कट करके मैंने रख लिए हैं। और अब इनको हल्का सा हम रोस्ट करेंगे। तो रोस्ट करने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई को गरम कर लेंगे। और कढ़ाई में सिर्फ मैं दो ड्रॉप डालूँगी ऑयल की। आप ऑयली ऑयल भी डाल सकते हैं और बटर भी डाल सकते हैं या देसी घी भी डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ नन्हा सा सरसों का तेल डाला है ओनली। और ये देखिए, बस ये गर्म हो गया अच्छे से। तो इसमें हम अपनी वेजिस डालेंगे। सबसे पहले हम पत्ता गोभी डालेंगे। ये देखिए, पत्ता गोभी के साथ साथ प्याज डाल देंगे। और जो सारी हमने कट की है वेजिस है, शिमला मिर्च और खीरा, और ये देखिए, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और राइस में कोई पानी नहीं डालना, कुछ नहीं डालना। बस हमें इतना इसको रोस्ट करना है कि जो इसका नेचुरल इसमें जो थोड़ा मॉइस्चर है वो हट जाए। तो गाइस ये देखिए, मैं देख रही हूँ पागल की तरह कढ़ाई में डाल के उल्टी कर रही हूँ। ये देखिए, आपने भी ऐसे ही करना है बिल्कुल। और ये हाई फ्लेम पे करेंगे, स्लो पे नहीं। और इसके साथ ही हम पनीर डाल देंगे। ये देखिए, और कोन भी डाल देंगे। और इनको भी अच्छे से रोस्ट करना है। बिल्कुल ये ड्राई रोस्ट हो जाए, इतना रोस्ट करना है। बस इसको थोड़ा सा भी जलने नहीं देना और काफ़ी इसको पकने नहीं देना। बस थोड़ा क्रंची रहनी चाहिए सब्जी में ना। अब थोड़ा सा नमक डालेंगे इसके अंदर, थोड़ी सी काली मिर्च। ये देखिए, इसको मिक्स करेंगे अच्छे से। तो गाइस मैं इसलिए वॉइस ओवर करती हूँ क्योंकि मेरे एग्जॉस्ट से बहुत डिस्टर्बेंस होता है और प्रॉब्लम होती है वॉइस में। तो फिर फ़ैन भी मैं ऑन कर लेती हूँ, इसलिए मैं मतलब वॉइस ओवर करती हूँ ताकि आपको क्लियर पता चले कि मैं क्या बना रही हूँ। और गाइस इसके साथ मिक्स हर्ब्स डालूँगी। ये देखिए, मैंने इसमें डाल दिया। चाहे आप इसमें चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, पर मैंने नहीं डाले क्योंकि बच्चे खाते नहीं। अभी ये डन है। गाइस अब बनाएंगे हम रैप। देखिए, मैंने तो रैप के लिए अपने नॉर्मल आटा लिया बनाने के लिए, मतलब कि इसका रैप आटे की लोई होती है जो हम रैप बनाएंगे। ये नॉर्मल आटा है जो मैंने सुबह गूंदा था। और ये देखिए, इसकी हम एक रोटी बनाएंगे। ये देखिए, जैसे मैं बना रही हूँ आपने बिल्कुल वैसी रोटी बनानी है। और कितनी पतली रखनी है ये भी मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने कितनी पतली रखी है। आपने भी उतनी पतली रखनी है। ये देखिए, इसको अच्छे से बेलना है। गाइस बहुत टेस्टी बनता है और बहुत हेल्दी होता है। ये देखिए गाइस, इतनी पतली आपने बेलनी है। और तवा हमारा गर्म हो गया, तो इसके ऊपर हमने रोटी रखनी है। और ये देखिए, मेरी वेजिस है जो मैंने ठंडी कर ली है। गरम गरम वेजिस बिल्कुल भी रैप में नहीं डालनी है। ये देखिए, हमारी रोटी आ गई तवे के ऊपर। अब इसको सेकेंगे और सिर्फ 2 ड्रॉप हम देसी घी लगाएंगे इसमें। सिर्फ मैंने 2 ड्रॉप लगाया गाइस। आप भी देख सकते हैं मेरे स्पून में बिल्कुल भी है ही नहीं एक तरह से। बस थोड़ा सा क्या है कि ये रोटी सॉफ्ट हो जाए और बच्चे के लिए हेल्दी रहे। और ये आप लोग के लिए भी बहुत हेल्दी है। तो गाइस इसमें कोई ऑयल नहीं है, बिल्कुल ऑयल फ्री है, कुछ भी ऑयल नहीं है इसमें और बहुत हेल्दी है ये।
और गाइस ये देखिए मैंने इसको अच्छे से सेक लिया। और सेकने के बाद अब ये देखिए मैं पहले लूँगी मेयोनीज़। तो मेयोनीज़ स्प्रेड कर देंगे रोटी के ऊपर। फिर लूँगी थोड़ी सी टमाटो सॉस, इसको भी इसके साथ मिक्स कर देंगे। ये देखिए अच्छे से मिक्स करना है और स्प्रेड करना है रोटी के साथ। तो ये देखिए पूरा लगा दिया। ये थोड़ी सी मेयोनीज़ मैंने और ली है क्योंकि मेरे बेटे को बहुत पसंद है। जनरली बच्चों को तो पसंद ही होती है मेयोनीज़। तो अब ये देखिए मैंने सारी लगा ली। इसके ऊपर मैं लगाऊंगी वेजिस। तो गाइस ये देखिए मैं वेजिस बीच में लगा रही हूँ। वेजिस भर भर के लगानी है तभी ये रैप टेस्टी लगता है। तो ये देखिए जैसे मैं लगा रही हूँ आपने भी बिल्कुल वैसी ही लगानी है। ये देखिए मैंने सारी लगा दी है। और इसके ऊपर हम डालेंगे अब चिली सॉस। ग्रीन वाली चिली सॉस होती है वही डालिएगा, उससे ही टेस्ट आता है। ये देखिए और इसके ऊपर कुछ भी नहीं और करना, बस इसको रैप करना है जैसे मैं रैप कर रही हूँ। और इसको आप बीच में से कट कर दीजिएगा। ये देखिए मैंने कट कर दिया और ये हाफ हाफ हो गया। तो कितना अच्छा रैप बना है, कितना अच्छा। गाइस ये देखिए मैंने अपने बेटे को सर्व किया और वो उसको तो इतना अच्छा लगा ना, वो तो उछलने लगा कि मम्मा ये तो बहुत टेस्टी बना है। बच्चों ने खाना वाना खा लिया था जैसे मैंने उनके लिए रैप बनाया था और वेजिटेबल वाला, तो उनको बहुत पसंद आया और उन्होंने खाया। खाने वाने के बाद फिर वो थोड़ा सा पढ़ाई की, फिर सो गए। फिर मैं भी थोड़ी देर लेट गई क्योंकि थोड़ी सी मेडिसिन वगैरह लेती हूँ, तो फिर मेरे को नींद आ गई। फिर शाम को उठे तो फिर हस्बैंड आ गए थे, फिर चाय वगैरह बनाई। और उसके बाद फिर मैंने कहा क्या बनाना शाम को खाने में, कहते कुछ भी बना ले। तो मैंने बनाया आलू मटर, और आलू मटर मैंने बना लिया और आटा गूँध के रख दिया। और अब बनाएंगे रोटी। तो चलिए फिर पहले रोटी बना लेते हैं। गाइस खाने में मैंने ये सैलेड भी कट किया था। तो ये है खीरा और प्याज का सैलेड, और इसमें मैंने चाट मसाला और काला नमक और थोड़ा सा नींबू डाला और बहुत टेस्टी ये बना था। तो मैंने कहा खाने में एकदम जान आ जाती है, और सैलेड तो ज़रूर होना चाहिए। तो मैं सैलेड तो ज़रूर ही बनाती हूँ डेली में। तो गाइस ये मैंने ऐसे सैलेड बनाया, बहुत ही टेस्टी लग रहा था, ठंडा ठंडा। और इसके साथ मैंने खाना भी सर्व कर दिया था। मैंने कहा चलो मैं ये देखो मेरे को बहुत अच्छा लगता है, बीच में खाती हूँ। और ये देखिए मेरा खाना, आइए आप भी खा लीजिए। हमने खा लिया था और किचन वगैरह मैंने अब समेट दिया और अपनी दवाई खा ली है। और गाइस हस्बैंड ने देखिए कपड़े पे प्रेस कर दिए, तो मैं ये भी लगा देती हूँ कपड़े। इसे देखिए सुबह फिर जल्दी होती है ना, तो इसलिए रात को ही प्रेस कर देते हैं बेटे के कपड़े। फिर सुबह सुबह बहुत भाग दौड़ रहती है। तो अब बस काफ़ी टाइम हो गया, 11 बज गए हैं, बस अब लेटेंगे। तो गाइस बीमार होने के बाद आज मैंने अपना व्लॉग शूट किया है। मेरे को मतलब 1 हफ़्ता हो गया, 1 हफ़्ते से मैंने कोई शूट नहीं किया था। तो अब मैंने अपना व्लॉग शूट किया है। तो ये था मेरा आज का छोटा सा व्लॉग। अगर आपको मेरा व्लॉग पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। बाय। हर हर महादेव।